नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि हमें किस तरीके से यूपीपीसीएल के टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयारी करनी है, जिससे हमारा सिलेक्शन 100% हो, टाइपिंग 100% क्लियर हो। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हमें सभी को पता ही है कि दोनों टाइपिंग होनी है, इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ही। और दोस्तों, जो हिंदी का जो टाइपिंग होना है, उसकी जो फ़ॉन्ट है, सिर्फ दो ही फ़ॉन्ट आयोग ने इसमें अलाउ कर रखे हैं। एक तो है कृति देव 10 और कृति देव 16। ठीक है, तो दोस्तों इसी पे टाइपिंग होनी है। तो दोस्तों, इसी को नज़र में रखते हुए मैंने आपके लिए कठिन शब्दों का मैटर बनाया है इसी वीडियो में जो आगे आएगा, जिसमें मैंने टफ वर्ड्स इंक्लूड कर रखे हैं। कुछ 50 वर्ड्स हैं जिन पे आपका हाथ चलते रहेगा। और मैंने किया है इसमें कोट से बनने वाले जो शब्द हैं, जो ज़्यादा से ज़्यादा यूज होते हैं किसी भी पैराग्राफ में, उन कोट से बनने वाले शब्दों का इसमें कोड और शब्द एक साथ दे रखे हैं, जिससे आपको ध्यान रहे। और दोस्तों, आपको हमेशा इसको बहुत ध्यान रखना है इन वर्ड्स को। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ठीक है, पहले देख लेते हैं हम कि जो मेन ये वर्ड्स हैं कोड से बनने वाले, जिनको आपको ध्यान रखना ही है, उनकी प्रैक्टिस करते ही रहनी है। ठीक है, सबसे पहले है ट्रॉ। ठीक है, तो ट्रॉ के नीचे से जो ये रॉ की मात्रा लगती है, इसके लिए कोड है ऑल 0170। और दोस्तों, ये ट्रॉ कहाँ बनेगा? एक तो बनेगा राष्ट्र में, राष्ट्रीय में, राष्ट्रवाद में। ठीक है, तो वहाँ इसका यूज होगा इस कोड का ऑल 0170। अब दोस्तों, दूसरा है क्र। ठीक है, तो इसके लिए आपका कोड लगाना है ऑल 0151। और दोस्तों, इसका कहाँ यूज होना है? इसका होगा कृषि में। ठीक है, कृषि में, कृतज्ञ में, इस टाइप के वर्ड्स में आप इसी का यूज करेंगे ऑल 0151 का। नेक्स्ट है दोस्तों क्र। ठीक है, इसके लिए आपका कोड है कृति देवी 10 और कृति देवी 16 में, हिंदी के फॉन्ट में ऑल 0216। ठीक है, अब क्रो का यूज होता है आपका क्रांति में। ठीक है, इस टाइप में। और नेक्स्ट है दोस्तों फ्रो। इसको दोस्तों काफ़ी लोग भूल जाते हैं। ठीक है, पर इसको भी ध्यान रखना है, यूज़ हो जाता है फ्रो। फॉ पे रो की मात्रा तो किससे लगेगी आपकी? इसके लिए कोड यूज होगा ऑल 0221। ठीक है, अब दोस्तों ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये अफ्रीका जैसे लिखना है, अफ्रीका आ जाएगा, अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीकन कुछ भी आ सकता है। तो आपका उसमें ये वाला ही कोड आपको लगाना है ऑल 0221। अब दोस्तों, नेक्स्ट है आपका आधा फ। ठीक है, तो आधा फ के लिए आपका कोड है ऑल 0182। ठीक है दोस्तों, ये कोड आप इनको बहुत ज़रूरी ध्यान रखना है। फ्रॉ वाले को हम ध्यान नहीं रखते हैं, पर ये यूज हो जाता है, आपकी एक गलती वहाँ काउंट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। कुछ है इसमें, जैसे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो है, दो के नीचे से आपको रॉ की मात्रा लगानी है, वो के नीचे से स्रो, जैसे द्रो दृष्टि, व से वृष्टि और सौ से सृष्टि आ जाएगा या सृजनात्मक आ जाएगा। तो इसकी लगाने के लिए आपको क्या करना है? जो ESC का बटन होता है कीबोर्ड में, उसके जस्ट नीचे वाला बटन दबाना है, दो लिखना है। उसके बाद ये ESC के नीचे वाला बटन दबाएंगे तो इस पर मात्रा लग जाती है दृष्टि, जैसे फिर वैसी वो बनाना है। उसके बाद ये ESC के नीचे वाला बटन जाए तो वृष्टि। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है यह दोस्तों चंद्रबिंदु। इसका भी काफ़ी यूज होता है पैराग्राफ में, और इसके लिए आपका कोड है ऑल्ट 0161। ठीक है, चंद्र बिंदु जो लगता है। नेक्स्ट है अल्प विराम। ठीक है दोस्तों, यानी कि सेमी कॉलन्स हैं, तो इसके लिए आपका कोड है, इसके लिए कोड क्या है? इसके लिए सिंपल शिफ्ट के साथ 9 दबा देना है आपको। दोस्तों, ये इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको कि वहाँ एक्यूरेसी भी देखी जाएगी। अगर आप इन चीज़ का फॉलो नहीं करेंगे तो आपको दिक्कत आ सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों संबोधन का चिन्ह। ठीक है, तो संबोधन के चिन्ह के लिए क्या है? शिफ्ट के साथ आपको 1 दबा देना है। ठीक है, इसके बाद है प्रश्नवाचक चिन्ह। दोस्तों, प्रश्नवाचक चिन्ह के लिए आपको बैक स्पेस के जो लेफ्ट साइड वाला बटन होता है, कीबोर्ड में बैक स्पेस होता है, उसके लेफ्ट साइड वाला जो बटन है वो प्रश्नवाचक चिन्ह उससे लग जाता है, बिना शिफ्ट के दबाना है आपको। ठीक है, अभी दोस्तों, अब इसके आगे मैंने क्या किया है, इन्हीं सब कोड्स के लिए एक मैटर दिया गया है। ठीक है, उस मैटर को आपको डेली करना है। जैसे देखिए ये है, इसमें 50 मैंने वर्ड्स डाल दिए हैं जो काफ़ी टफ हैं, और इसमें जितनी मैंने कोड बताए हैं वो सभी आपके कोड इसमें लग जाएंगे। ठीक है, आप इसमें 2 वर्ड और जोड़ लेना, जैसे अफ्रीका और फ्लावर। ठीक है, जो आधा फॉ बनेगा वो मैं इसमें इंक्लूड नहीं कर पाया था। तो दोस्तों देखो, जैसे मुद्रास्फीति है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, कृषि, विश्व युद्ध है, इसमें क्रांति है, संयुक्त राष्ट्र संघ, सांप्रदायिकता। ठीक है, विध्वंसकारी, सृजनात्मक, दृढ़ संकल्प, सर्जिकल स्ट्राइक, नेटवर्किंग,
तो दोस्तों जितने भी ये वर्ड्स हैं, एक तो ये जब आपको क्या करना है, जब आप टाइपिंग करेंगे तो एक तो आपको कोड को ध्यान रखना है। और दोस्तों आप चाहे सॉफ्टवेयर पे करें टाइपिंग की प्रैक्टिस, या फिर आप क्या कहते हैं, और दोस्तों अगर आप पे सॉफ्टवेयर नहीं है और आप ऑफलाइन कर रहे हैं तो आपको सिंपली कोई किताब ले लेनी है और उससे अपने कंप्यूटर पे टाइप करना है और मोबाइल पे 5 मिनट का टाइमर सेट कर लेना है, ठीक है। तो आप चाहे एक सेट करें, दो सेट करें, 5 5 मिनट या 3 या 4, जितनी आपकी मर्जी। पर दोस्तों उसके बाद आपको एक सेट इन 50 वर्ड्स का, ये जितने मैंने टफ टफ वर्ड्स हैं जो मैंने आपको बताए, इनका आपको एक बार ज़रूर 5 मिनट की टाइमिंग लगा के या 10 मिनट की टाइमिंग लगा के इन सब का डेली एक ना एक बार ज़रूर इन पे हाथ चलाना है। क्योंकि दोस्तों इस टाइप के वर्ड आ गए तो आपका हाथ वहाँ रुकेगा नहीं, ठीक है। देखो दोस्तों मैंने इसमें आपके लिए सेमी कॉलन भी इंक्लूड किया है, स्लैश भी किया है, डैश भी, क्वेश्चन मार्क भी कर रखा है। और इसी टाइप के जो दोस्तों हमारा जो हाथ रुकता है, वो जो थोड़े लंबे वर्ड्स आ जाते हैं उसमें हमारा हाथ रुक जाता है। अगर आप इसको डेली आप इसको करेंगे अपने अपनी टाइपिंग टेस्ट जो आप घर पे करेंगे, उसके बाद आपको एक बार आप इसका एक सेट कर लेते हैं तो आपका हाथ, मैं गारंटी लेता हूँ, आपका वहाँ नहीं रुकेगा और आपकी स्पीड भी बहुत अच्छी निकलेगी और आपकी वहाँ पे एक्यूरेसी भी बहुत बढ़िया आएगी, ठीक है। तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। मैंने काफ़ी देर तक यहाँ पे इसे आपके सामने रखा है, स्क्रीन के सामने, इसके स्क्रीनशॉट ले लेना और इन्हीं वर्ड्स को आपको टाइप करना है, ठीक है। तो दोस्तों ऑल द बेस्ट आप सभी को टाइपिंग के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।